दोस्तों मुंबई में बारिश शुरू हो गई है और बारिश के समय में हाजी अली दरगाह का पूरा आप लोग शानदार सा नज़ारा देख सकते हैं। किस तरह से समुद्र की लहरें ऊपर उठ रही हैं। ये सामने हाजी अली दरगाह और ये देखो भाई, ये देखो कितना ऊपर तक लहर उठा है। अगर आप लोग इस रास्ते से आते हैं ना तो आपको काफ़ी संभल के आना होगा और बीच से आए, किनारे से नहीं। नहीं तो जो लहरें हैं ना काफ़ी ऊपर तक उठ रही हैं और काफ़ी ख़तरनाक यहाँ का मंजर भी देखने को लगता है बारिश के टाइम में। और अभी हम लोग यहीं पर मौजूद हैं।